देखो, ये पक्षी सांपों का बहुत बड़ा दुश्मन होता है। चाहे कोई भी सांप हो, ये सबको पैरों से कुचल देता है। दरअसल ये है सेक्रेटरी बर्ड, जिसका पैर रोनाल्डो की तरह ऐसा मजबूत है कि एक ही किक में सांपों की हड्डियां चकनाचूर हो जाती है और ये कोबरा को ऐसे कुचल कर मारती है जैसे कि वो इसका जानी दुश्मन हो। लेकिन इस पक्षी की एक कमजोरी भी है, पर उसे जानने से पहले अगर आप भी मानते हो कि इस पूरी कायनात के अकेले तन्हा मालिक अल्लाह पाक है, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो ऐसा मानता हो। वो कमजोरी है ईगल, जिसे देखते ही ये पक्षी डरने लगता है, क्योंकि ईगल पैदाइशी खूनी दरिंदा जो होता है। बाकी आप बताओ, इन दोनों में लड़ाई होगी तो कौन जीतेगा, ईगल या फिर सेक्रेटरी बर्ड? देखो, ये पक्षी सांपों का बहुत बड़ा दुश्मन होता है।